दोस्तों ये चेक कर लें, बारिश का जो है पानी हमारे जानवर पी रहे हैं। और अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। आप देख रहे हैं हमारा चैनल सराकी ब्लॉग 404। तो दोस्तों उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो दोस्तों आज का हमारा जो टॉपिक है वो इंतहाई खूबसूरत है, तो देखकर आप हंसेंगे शायद। तो दोस्तों आप चेक कर सकते हैं कि बारिश के पानी से कितने डूबे जो है भर चुके हैं। तो दोस्तों हमारी जो वीडियो का है डे 2 है। तो दोस्तों आज मैंने बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो बनानी थी तो उसकी प्लानिंग की है, तो आप तो वो मिस हो गया बारिश की वजह से। और आप जो है जानवर आप चेक कर सकते हैं, तो उनके नीचे इतना पानी आया ना बारिश का, ये आप चेक कर सकते हैं। बारिश के पानी की वजह से उनका जो है खड़ना जो है मुश्किल हो चुका है, ये आप चेक कर सकते हैं। ये भेड़ें की आप हालात चेक कर सकते हैं, भेड़ें जो है, और ये आप चेक कर सकते हैं कितने ही मतलब ज़्यादा इसमें गारा बन चुका है, ये आप चेक कर सकते हैं। और फिर हम चलकर जानवरों को देखते हैं तो वो तो खुलियों में इतना मतलब पानी ज़्यादा भर गया है कि वो पानी पिए जा रहे हैं। और ये जो है हमने बकरे इधर बांधे हैं बारिश से बचाने के लिए, तो बाहर भी खड़े हैं कुछ, और ये आप चेक कर सकते हैं। और ये हमारे जो आप जानवर चेक कर सकते हैं, ये चेक कर लें आप, ये खुरलियों से मतलब पानी पिए जा रहे हैं। तो इतना ज़्यादा पानी जो है हो गया है खुरलियों में, और ये आप चेक कर सकते हैं। और ये जो है आप चेक कर सकते हैं, इनकी हालत आप चेक कर लें नीचे, मतलब बारिश की वजह से कितना ज़्यादा इनके नीचे जो है गारा बन चुका है, ये आप चेक कर सकते हैं। और आज जो है सुबह सुबह हमने इनको घास भी नहीं डाला। तो दोस्तों ये सुबह से भूखे खड़े हैं क्योंकि घास काटा ही नहीं हमने और डाला ही नहीं, क्योंकि बारिश की वजह से हर जगह ही पानी पानी है, ये आप चेक कर सकते हैं। हर जगह मतलब पानी पानी है, घास जो है काटना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो चुका है। तो इस वजह से थोड़ी देर मतलब धूप निकलेगी ना, आप धूप जो है निकलने वाली है, अभी निकली नहीं है, धूप निकलेगी तो फिर हम जो है घास काटेंगे, फिर इनको डालेंगे। और अभी आप माहौल चेक कर लें, फ़िलहाल इनके नीचे आप ये चेक कर सकते हैं। और उधर जो खड़े हैं ना उनको चेक करते हैं थोड़ा सा, ये आप चेक कर लें, ये आप चेक कर लें, इतना ज़्यादा पानी जो है इनके नीचे हो चुका है और इनका खड़ना जो है मुश्किल हो चुका है। तो हम उस जगह आप चलते हैं तो उस जगह बहुत ज़्यादा ही पानी है जहाँ हम इनको साए में मतलब जो है बांधते हैं दोपहर के वक्त। तो आप वो जगह चेक करें ना, तो यकीनन आप देख कर शायद हंसने लग गए, मतलब तालाब जैसे, तालाब नहीं होता उस तरह ही बन गया। तो चल कर हम जो है देखते हैं। तो आपने वीडियो एंड तक लाजमी देखते रहना है। तो अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट बार यानी अभी भी आए तो हमारे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, घंटे के निशान को बेल पर क्लिक कर दें, वीडियो के प्यार से लाइक कर दें ताकि हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें और आपको बर वक्त जो है वीडियो मसूल होती रहे। तो दोस्तों मैंने एक चैलेंज किया था, शायद आपको याद होगा कि 30 दिन में मैंने जो है 1000 सब्सक्राइब जो है कंप्लीट करने हैं। तो इंशाल्लाह मैं पूरी कोशिश करूँगा, मेहनत मैं करूँगा और सपोर्ट आपने करनी है। तो दोस्तों चल कर जो है देखते हैं। दोस्तों आप चेक कर सकते हैं, ये मतलब दोपहर के वक्त हम जो है इनको यहीं बांधते थे और इधर से जो है गुजरना भी मुश्किल हो गया। और ये आगे आप देखें तो सही ऐसे बना हुआ ना जैसे तालाब नहीं होता मछलियाँ पालने के लिए, तो उस जैसा ये बन गया, ये आप चेक कर सकते हैं, आप चेक कर लें। और इधर आप पानी चेक कर लें, मतलब कितना ज़्यादा जो है खड़ा है। तो अगर हम जो है इस तरफ इसका टक्का काट दें ना तो ये मतलब पूरा फुल हो जाएगा, ये आप चेक कर सकते हैं, ये आप चेक कर सकते हैं, मतलब तालाब का तालाब ही बन गया, ये आप चेक कर सकते हैं। और ये आप चेक कर सकते हैं गुलाब के पौधे हैं। तो मैंने सोचा है कि ये जो पानी खड़ा है ना इनको ही लगाया जाए, यहाँ से टक्का करके यहाँ से हम जो है इनको ही लगाएंगे। तो आप जो है फ़िलहाल दूसरी जगह चलते हैं, और आप जो है हम दूसरी जगह चलते हैं और उसका भी थोड़ा सा विजिट कर लेते हैं। तो आपने वीडियो एंड तक लाजमी देखते रहना है। तो अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक भी कर सकते हैं और कमेंट में अपनी राय ज़रूर दें। तो दोस्तों चलते हैं हम दूसरी तरफ, तो उस जगह का माहौल भी देखते हैं कैसा है। तो यहाँ पर तो मतलब यहाँ पर दोस्तों आप चेक करते हैं कितने ज़्यादा मतलब गोबर है और स्लीपिंग हो रही है और यहाँ से चलना भी मुश्किल है। तो दोस्तों ये चेक कर लें आप, धूप जो है निकलने वाली है, तो धूप निकलेगी तो फिर इंशाल्लाह बहुत जल्दी ये सूख जाएगा और फिर हम जो है ये घास है हमारा, हम काट कर जो है जानवरों को डालेंगे। तो बारिश के बाद गांव में जो है ऐसा ही माहौल होता है जैसा मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो ये हमारा गांव है, मतलब दोस्तों ये आप चेक कर सकते हैं बारिश की वजह से घास जो हमारा किस हालत में पहुंच गया है। और ये आप चेक कर सकते हैं, मतलब यहाँ पर हम बकरे भी बांधते हैं और ये पानी आप चेक कर सकते हैं। और यहाँ पर भी जानवर जो है हम बांधते हैं, और ये चेक कर लें कुछ पानी जो है इधर निकल गया बारिश की वजह से, और ये जो है तालाब बना खड़ा है। अब ये आप चेक कर लें, ये सारा बारिश का ही पानी यहाँ से आया है, मतलब नीवी जगह पर ऊंची जगह से वो कुछ जानवरों का भी है उधर से जो निकला है। और इस साइड पे चलते हैं थोड़ा सा और चल कर देखते हैं, यहाँ से चल कर देखते हैं कि मतलब दोस्तों ये आप चेक करते हैं। फिर हम
वहीं पर आ गए हैं। तो दोस्तों मैंने एक वीडियो इंपॉर्टेंट बनानी थी, जो उम्मीद है कि वो आपको वीडियो बहुत ज़्यादा ही पसंद आएगी। तो दोस्तों अब तो मैं जो है नहीं बना पाया, तो कल इंशाल्लाह ज़रूर ही आप तक पहुंचेगी। तो पहुंचे उन लोगों तक ही जी जो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, घंटे की निशान को भी आल पर क्लिक करेंगे, तो उनके तरफ नोटिफिकेशन जाएगा, वो उसी वक्त जो है वीडियो को देख सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद है कि आज की छोटी वीडियो आपको बहुत ज़्यादा ही पसंद आई होगी। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब के लिए इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।